पाणीपाग विभाग बर्तमान बड़ सूचना आसी जहाँकि अवपात प्रभाव में गत 24 घंटा मध्य प्रबल वर्षा लगी रहा सहित आसंता 24 घंटा पर्यंत प्रबल वर्षा लगी तेज आसतु जाने केउं सब जिलागुड़िकर यह सहित अक्टोबर मास शेष पर्यंत प्रबल प्रबल वर्षा लगी तेज केते तारीख पर्यंत वर्षा लगी आसतु संपूर्ण भाव में विवरणी जाने तेज ता पूर्व आपन को गोटे छोटिया अनुरोध अटे जे आपण वीडियो को आमर लाइक कर दिंतु एवं तले नाली सब्सक्राइब बटन को दबाई सब्सक्राइब करनियंतु एही भली लाटेस्ट वर्षा विषय रे हो जेकोसी विषय लाटेस्ट अपडेट पाइबा प्रथमे जानिबा पई आमर चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे था घंटी को निश्चित दबांतु। तेज आसतु जाने अक्टोबर छाड़ब ना वर्षा अक्टोबर मासरे प्रबल वर्षा लगी रहिबो गोटिए पर गोटिए घूर्णिबल आसवाक जाउछि जहाँकि राज्य में वर्षा कराइब तेणु एथिपाई दक्षिण पश्चिम मौसुमी राज्य विदाय नेला बेलू मासर शेष सप्ताह होभली आकलन कर कृषि पाणीपाग विशारद डॉक्टर सुरेंद्रनाथ पशुपालक। पाणीपाग विभाग कही अवपात प्रभाव में गत 24 घंटा मध्य राज्यर विभिन्न जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा लगी रहा सहित आसंता 24 घंटा प्रबल वर्षा लगी रहा सहित 48 घंटा मध्य वज्रपात होबार बहुत संभावना रही अनेक स्थान में। तेज अवपातटी एवं तेलंगाना उपर रही पाणीपाग विभाग कहवा अनुसार वर्षार प्रभाव राज्य उपर जारी रही तेज पछक आहरी गोटे घूर्णिबल बंगोपसागर उपर सृष्टि होती याद्वारा राज्य में अक्टोबर शेष पर्यंत वर्षा लगी रही 14 तारीख में भुवनेश्वर उपकूल अभ्यंतरण ओडिशार मध्यमरू प्रायतः भारी वर्षा होबार संभावना रही 65 मिलीमीटर पर्यंत वर्षा होबार संभावना रही तो विशेषकर से जिलागुड़िक होउछि गंजाम जिला बालेश्वर जाजपुर और केतक स्थान में प्रबल वर्षा हेब। तेज आसंता काली 15 तारीख में प्रबल वर्षार संभावना रही 16 तारीख में स्वल्परू मध्यम धरण वर्षा हो पारे। तेज सेपटे आंध्र प्रदेश और तेलंगानार वर्षार तांडव लगी रही गला 18 जनकर जीवन आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में प्रबल वर्षा लगी रही लगाण वर्षा बेहाल होती दुईटी राज्य आम राज्य प्रबल वर्षा सेठार होउछि चारिआडे पानी पानी लगाण वर्षा चारिआडे प्रबल वर्षा सहित जलमग्न हो यातायात बाधाप्राप्त होती सहित दुईटी राज्य 18 जनकर मृत्यु होता खबर मिली तेलंगाना 14 जनकर मृत्यु होता बेले आंध्र प्रदेश 4 जनकर मृत्यु घटी। तेज राज्य में बन्या परिस्थितिर समीक्षा कर तेलंगाना मुख्यमंत्री एक बैठक डकाई लगाण वर्षा परिस्थिति को देखि अक्टोबर 14 और 15 तारीख में होगा समस्त परीक्षा को बातिल कर तेज यह दुई राज्य में वर्षा रचित तांडवर अनेक दृश्य एवं सोशल मीडिया भाइराल होउछि केउठी गाड़ी भासी जाउछि तो केउठी घरे घरे पानी पशि जाउछि। आम राज्य ओडिशा रे आज दिन भरी प्रबल वर्षा लगी रहा सहित आसंता काली वर्षा प्रबल मात्रा लगी रहा सहित 16 तारीख ठारू माने परदिन ठारू वर्षार परिमाण कमिबो बोली पाणीपाग विभाग सूचना कहुछि। जिला विषय में अनेक खबर छोट बड़ खबर नहीं आसबू आम चैनल को सब्सक्राइब करने सहित आपणकर जिलार नाम कमेंट लिखंतु या सहित समस्त को सतर्क कराइबा सहित आपण सतर्कता अवलंबन करंतु वीडियो को अधिक शेयर करंतु एतिक मु अनुरोध करुच्ची वीडियो को अधिक शेयर करंतु। धन्यवाद।